अच्छा सुनो, कितनी रोटी खाओगे? 4 खा लूंगा। मेरे हाथ की तुम 4 रोटी खा लोगे? क्या हो गया है इसको? वैसे भी आजकल ये मोटी रोटी बनाने लग गई है। ऐसा करो 3 बोल देता हूँ। चलो तो 3 बना दो। देख लो फिर नहीं खाई जाएं, रोटी बिगड़ के जाते हैं फिर। अरे यार फालतू में क्यों टेंशन पालना है, वैसे भी आज मुझे भूख कम है, 2 ही रोटी बोल देता हूँ। ऐसा करो तुम 2 बना दो। ठीक है 2 रोटी बना देती हूँ, पर दोनों खानी है, आजकल खाना छोड़ देते हो। लग रहा है आज बात रोटियों की नहीं है, सिर्फ आज इसका लड़ने का मन है। ऐसा करो तुम 1 बना दो बस। तुम्हारी 1 रोटी के लिए आटा गूंथूंगी क्या मैं? वेली समझ रखा है।